हाय फ्रेंड्स, मैं सुचि स्मिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ कोसिला साग। उसके साथ नारियल दूंगी मैं। पहले हम एक कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई गरम होने के बाद हम इसमें 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। फिर हम इसमें 5 फुटन और रेड चिली डाल देंगे। सूखा मिर्च जो है हम बड़ी लेंगे। बड़ी को हाथ में अच्छे से प्रेस करके छोटा छोटा बनाकर हम इसको तेल में दे देंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको चलाएंगे। छोटे छोटे बनाने के बाद बड़ी अच्छे से पक जाता है और जल्दी हो जाता है। हम कोसिला साग को धो के रखे हैं। धो के इसको अच्छे से छोटे छोटे करके काट लिए हैं। देखिए, बड़ी टी अभी गोल्डन ब्राउन हो चुका है। हम इसमें साग, कटे हुए साग डाल लेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। मिक्स कर देने के बाद हम इसको ढक देंगे। ढक देने से यह अच्छे से इसमें जो पानी है रहता है वो निकल जाएगा। थोड़ी देर में पानी इसमें निकलेगा। इसमें हमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है। हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। फिर हम इसमें नारियल डाल देंगे। अब हम इसे चलाएंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे नारियल को। कुछ देर तक फिर से पकने के लिए ढक देंगे। कुछ देर में ये प्रस्तुत हो जाएगा। देखिए कितने सुंदर लग रहा है। ये प्रस्तुत हो गया है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। नमस्कार।